गुजरात के लिए अगले 48 से 72 घंटे काफ़ी अहम रहने वाले हैं। आईएमडी ने कई जिलों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। 2 जुलाई को राज्य के कई हिस्सों में भारी बारिश और गरज चमक की संभावना है। वहीं 3 और 4 जुलाई को दक्षिण और मध्य गुजरात के कुछ इलाकों में अत्यधिक भारी बारिश की चेतावनी दी गई है। अरब सागर से लगातार नमी मिलने के कारण मानसूनी गतिविधियां तेज होने की संभावना है। आप अगर गुजरात में हैं तो अगले 48 से 72 घंटे के मौसम अपडेट पर नज़र रखें और स्थानीय प्रशासन व आईएमडी की चेतावनियों का पालन करें।